डॉग्स किस चीज़ के पीछे भौंक रहे हैं, चेक करते हैं जाके। क्या चीज? उई बिल्ली है। ये बिल्ली कहाँ से आ गई? इधर आओ। लेकिन ये तो डर भी नहीं रही डॉग से। क्या हुआ है? इसे तो कोई खतरा नहीं है, शेरों की तरह चल रही है। देखते हैं अब डॉग इसके साथ क्या करते हैं। पीछे तो लग गए हैं, ये तो खेल रहे हैं। इनको तो कोई परवाह ही नहीं है बिल्ली की। वो जा रही, बिल्ली ने कुछ और देख लिया, वो गई। सिट। बिल्ली के पीछे भौंक रहे थे दोनों।